हमारे पास यहाँ पे एक एग्जाम्पल है। हमने ये देखा है कि बर्ड्स जो वायर्स है, जो कि हमारे कॉलोनी में होते हैं, वायर्स जो हमारे कॉलोनी में होते हैं, जो खंबे होते हैं वहां पर जो वायर्स होते हैं, तो जो बर्ड्स हैं वो वहां पर बैठे हुए होते हैं और उन्हें वहां पर करंट नहीं लगता है। ठीक है, अब इसका रीजन क्या है ये हम जो है यहाँ पर जानना चाह रहे हैं। तो कोई है जो ये रीजन बता पाएगा? कौन? ओके, आइए। ये जो एक टायर में बैठे होते हैं तो क्या दोनों टायर जो उनके लेग्स है दो एक ही पोटेंशियल पे होता है, तो क्योंकि पूरे लास्ट टायर पे एक ही पोटेंशियल होता है। अगर ये दूसरा पैर इस पे होता तो करंट लग जाता, क्योंकि इस पे जीरो है, क्योंकि ये न्यूट्रल वायर है। और अगर सेम पोटेंशियल पे है तो करंट फ्लो नहीं करेगा। ओके, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल सही कहा आपने।